दुनिया का सबसे खतरनाक जंगल कहे जाने वाला अमेज़न रेन फॉरेस्ट देखने में जितना बड़ा है उतना ही डरावना भी है। यह जंगल 2.1 मिलियन वर्ग मील में फैला हुआ है और इस जंगल में मौजूद दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी नदी अमेज़न रिवर मिस्र से निकलने वाली नील नदी के बाद दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी सहायक नदियों में से एक माना जाता है। आपको बता दें कि अमेज़न नदी दिखने में जितना खूबसूरत है वह उतना ही खतरनाक भी है। अगर कोई गलती से भी इस नदी में गिर जाए तो उसका बच पाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि इस नदी में इतने बड़े बड़े व खतरनाक जीव जंतु मौजूद है जो कि एक जिंदा इंसान को भी निगल सकते हैं। अगर आपको ऐसे ही रहस्यमयी फैक्ट्स में दिलचस्पी है तो हमें जरूर फॉलो करें।